छोड़ना है, बस एक और, छोड़िए, एक लंबी सांस, छोड़िए, एक और, एक और, अभी वॉक करिए, चलिए थोड़ा सा, अभी कैसा लग रहा है? हेलो मैम, क्या दिक्कत हो रहा है आपको? बस यहाँ गर्दन से लेके पेट हाथ में बहुत काफी दर्द है। कितना देर से है? 1.5 साल से। 1.5 साल से। तो अभी आप मेरे यहाँ दूसरा ट्रीटमेंट है, अभी कैसा लग रहा है? अभी तो फिलहाल बहुत ठीक है। ऐसे करना है। ये सीधा, थोड़ा सा सीधा। इसका आपने कहीं ट्रीटमेंट नहीं लिया था? बिल्कुल लूज रखना है, देखो, बस एक और, ठीक है, एक लंबी सांस, एक लंबी सांस, छोड़िए, बस सीधा हो जाइए, आप सीधा हो जाइए, पूरा सीधा, सीधा, और थोड़ा नीचे आएंगे, और नीचे, और नीचे, एक साइड करो, मेरी तरफ, मेरी तरफ, इसको लॉक करना, एक लंबी सांस, छोड़ना है, बस एक और, छोड़िए, बस इस साइड, और थोड़ा सा, एक लंबी सांस, छोड़िए, एक और, एक और, सीधा, ये देखिए ना, इधर देखिए, लूज रखिए, ऐसे आप करवट लेके बैठे, ठीक है, बैठ जाइए, ऐसे पहले से आराम से नीचे, ऐसे, ऐसे, थोड़ा सा आगे चलिए, अभी वॉक करिए,
चलिए थोड़ा सा अभी कैसा लग रहा है? पहले से ठीक है? हाँ। कोई दिक्कत? नहीं। ये जो वीडियो बना है मैम आपका, इसको यदि हम YouTube पे डाल दें तो आपको कोई दिक्कत है? नहीं, कोई दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके।